जंगल के दिल में मुड़े हुए पेड़ों और शांत आसमान के नीचे एक मुलायम सफेद खरगोश रहता था जिसका नाम विलो था। हर साल जब सर्दी की ठंडी हवा पिघलने लगती, विलो बाहर कूदकर पहले स्नोड्रॉप फूलों का स्वागत करता। ये छोटे छोटे सफेद फूल जो धीरे से फुसफुसाते, वसंत आ गया है। लेकिन इस साल कुछ गलत था। स्नोड्रॉप नहीं आए, हवा अभी भी ठंडी थी और वसंत कभी आया ही नहीं। विलो ने अपने बिल से झांकते हुए बर्फीली हवा को सूंघा। जमीन अब भी जमी हुई थी और पेड़ बिल्कुल नंगे खड़े थे। स्नोड्रॉप कहां है? वह फुसफुसाया। एक सुबह उसे कुछ दिखाई दिया। एक अकेला स्नोड्रॉप ठंड में झुका हुआ, बर्फ में हल्के से चमकता हुआ। उसके पास ही बर्फ के क्रिस्टलों की एक चमचमाती राह जंगल में मुड़ती जा रही थी। बिना सोचे विलो उस राह पर चल पड़ा। वह राह उसे जमे हुए नालों से होकर सोए हुए विलो पेड़ों के नीचे से और शांत झीलों के पास से ले गई। जंगल के किनारे पर जहां कोई खरगोश पहले कभी नहीं गया था, उसने एक चमकता हुआ बर्फ का पेड़ देखा जिसकी शाखाओं पर अधखिले स्नोड्रॉप जमे हुए थे। और उस पेड़ के नीचे कोई बैठा था, बादलों की चादर में लिपटा हुआ, गालों पर जमी हुई आंसुओं की बूंदें। वह एक आत्मा था, एक बर्फ जैसा लड़का जिसका नाम था फ्रॉस्टन। माफ करना, उसने धीरे से कहा। मुझे यह मौसम अपनी बहन स्प्रिंग लाइट को सौंपना था, लेकिन मैं छोड़ नहीं पाया। मुझे सर्दी की खामोशी, बर्फ और वो पल जब पूरी दुनिया सुनती है बहुत पसंद है। विलो धीरे से उसके पास गया और उसकी चादर को छू लिया। अपने मौसम से प्यार करना ठीक है, लेकिन जंगल को बदलाव की जरूरत है। वही तो इसे जादुई बनाता है। फ्रॉस्टन ने पलकें झपकाई, फिर हल्की मुस्कान दी। क्या तुम्हें लगता है अगर मैंने छोड़ा तो स्प्रिंग लाइट अब भी मेरी दोस्त रहेगी? विलो ने सिर हिलाया। यही तो दोस्ती है, वो वापस आते हैं। फ्रॉस्टन ने गहरी सांस ली और अपना हाथ खोला। स्नोड्रॉप की राह और भी तेज चमकी और गर्म हवा ने जमी हुई शाखाओं को हिला दिया। स्नोड्रॉप खिलने लगे। जब विलो अपने घर लौटा, जंगल रंगों से चमक रहा था। पेड़ों से कोंपलें झांक रही थीं, पंछी फिर से गाने लगे और हवा में तैरती एक पंखुड़ी पर एक वादा सवार था। बदलाव कठिन होता है, लेकिन वह नए आरंभ लाता है। उस दिन के बाद विलो को हमेशा याद रहा, वसंत जमीन से नहीं आता, वह दिल से आता है।